नमस्कार दूरनाथnabla विद्यार्थी मित्रों आज આપણે આ વિડિયો લેક્ચર ની અંદર તમારું હિન્દી વિષયનું પાઠ 7મો સવાલ બાલ મન કે જવાબ ડોક્ટર કલામ કે એમનું સંપૂર્ણ સ્વાધ્યાય સોલ્યુશન જોવાના છે તો ચાલો મિત્રો શરૂઆત કરીએ પ્રશ્ન નંબર 1 થી নিম্নલખિત પ્રશ્નો કે ઉત્તર दीजिए જેમ કે પહેલું पढ़े हुए से देखा हुआ ज्यादा याद रहता है क्यों तो देखे हुए दृश्य का चित्र मस्तिष्क में जियो कातियो अंकित हो जाता है पढ़ने से केवल मन में काल्पनिक चित्र बनता है कल्पना में वह सच्चाई नहीं देखा हुआ देर तक याद रह जाता है बीजू से भाषा के विषय में डॉक्टर कलाम ने क्या बताया डॉक्टर कलाम ने माध्यमिक शिक्षा की पढ़ाई मातृभाषा की थी में की थी कॉलेज की शिक्षा अंग्रेगी अंग्रेजी की थी कलाम के विचार कॉलेज की पढ़ाई मातृभाषा में होना चाहिए इसका कारण यह है कि विद्यार्थी अपनी मातृभाषा में सोचता है इसीलिए मातृभाषा में ही आसानी से प्रकट कर सकता है फिर भी विश्व के दूसरे देशों में संपर्क कायम करने के लिए अंग्रेजी का ज्ञान आवश्यक मानते हैं है चिराग जैन ने डॉक्टर कलाम से क्या पूछा चिराग जैन ने पूछा कि आज देश के सामने सबसे बड़ी समस्या क्या है डॉक्टर कलाम ने उत्तर दिया कि भारत को सन 2020 तक एक विकसित राष्ट्र बनाना है और एक अरब से अधिक नागरिकों को सुखी बनाना है आज देश के सामने सबसे बड़ी चुनौती यही है चौथो राष्ट्र विकास में महिलाओं का क्या योगदान है तो राष्ट्र विकास में शैक्षिक और औद्योगिक प्रवृत्तियों में आज महिलाएं सबसे सब में हिस्सा ले रही है शस्त्र सेना में भी पुरुषों के समान ही महिलाओं की भी नियुक्ति हो, होती है देश की तीनों सेनाओं में पर्याप्त महिला अधिकारी है विभिन्न उपकरणों में महिलाएं कम काम कर रही है इस प्रकार राष्ट्र विकास में महिलाओं का बहुमूल्य योगदान है पांचवा किसी भी देश के लिए सेना का महत्व क्या है तो किसी भी देश का मुख्य अंग है सेना शत्रु के आक्रमण से देश की रक्षा करती है देश में कहीं दंगे होने पर उसे दबाती है देश में आतंकवादी घुस जाए तो उसे सेना निपट लेती है देश में बाढ़ या भूकंप आए तो सेना संकट में पड़े लोगों को सहायता करती है इस प्रकार बाहरी या भीतरी संकट में सेना ही देशवासियों की रक्षा करती है बीजो महाव्रो का अर्थ देकर वाक्यों में प्रयोग कीजिए पहलू जी तोड़ मेहनत करना बहुत मेहनत करना यह धंधा जमाने के लिए पिताजी ने जी तोड़ मेहनत की है दूसरा महारत हासिल करना योग्यता प्राप्त करना हमें हर एक मुसीबत को जीतने में आवश्यक महारत हासिल कर लेनी चाहिए रूपरेखा के आधार पर कहानी लिखिए तो अविचार का परिणाम अविशरस मजा की कहानी है स्क्रीनशॉट ले लो मित्रों જેથી કરીને તમે સરળતાથી લખી શકો સરસ મજાની છે શીખ અહીંયાથી એવી મળશે બીના સૌચે સમજે કોઈ કામ કરીને સે પછતાના પડતા હૈ ત્યાર પછી માતૃભાષા મેં અનુવાદ છે તો ગુજરાતીમાં અનુવાદ કરવાનો છે એમ આપણે કરેલો છે કે આપણા માટે સંસારમાં સૌથી વધારે મૂલ્યવાન આપણું શરીર છે શરીર દ્વારા જ આપણે બધા જ કામ કરીએ છીએ માટે શરીર સ્વચ્છ રહે તે ખૂબ જ જરૂરી છે શરીરને સ્વસ્થ રાખવા માટે કસરત કરવી જરૂરી છે કસરતથી શરીર મજબૂત અને સુઢોળ બને છે દરેક અંગમાં સ્ફૂર્તિ આવે છે શરીરમાં આળસ રહેતી નથી તો મિત્રો આ હતું સંપૂર્ણ એટલે સંપૂર્ણ સોલ્યુશન પાઠ નંબર પાંચનું થેન્ક યુ વેરી મચ ફરી મળીશું નેક્સ્ટ લેક્ચર લેક્ચરમાં ત્યાં સુધી આવજો જય હિન્દ જય ભારત